हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू बीएसएस ऑनलाइन क्लास। एंड स्टूडेंट्स, इन माय लास्ट लेक्चर आई वाज डिस्कसिंग अबाउट पोस्ट फर्टिलाइजेशन फेजेस, व्हाट इज हैपनिंग आफ्टर फर्टिलाइजेशन, एंड इन दैट रेफरेंस आई एक्सप्लेन यू फॉर्मेशन ऑफ एंडोस्पर्म। एंड टुडे आई विल एक्सप्लेन यू फॉर्मेशन ऑफ एम्ब्रियो। सो आई प्रीवियसली एक्सप्लेन यू दैट देयर आर फोर मेजर events which occur in post-fertilization phase, that is formation of endosperm, formation of embryo, formation of seed and formation of fruit. So today I am discussing about formation of embryo. You all know that after fertilization, means one of the male gametes fuses with the polar nuclei or secondary nucleus and forms primary endosperm nucleus or primary endosperm cell, which develops into endosperm. And the second male gamete that fuses with their nuclei by the process of syngamy, and it results in formation of zygote inside the ovule. So here I have introduced the zygote. Now after formation of endosperm, embryogenesis starts. Embryogenesis means the formation of embryo from zygote is known as embryogenesis. So today we are discussing about embryogenesis. And you know that the embryospermic plants, they are of two types, dicot and monocot. So I am discussing formation of embryo in case of dicot plant. So here you see that zygote I have represented to you here. The polarity of zygote is 2L, means it is diploid. So students, here you can see I am explaining you the zygote. Here zygote is there. Now how it develops into embryo, that we are going to discuss. What happens? The zygote undergoes mitosis division, mitosis, and it forms two cells. Like this, two cells are formed. One of the cells, out of these two cells, one is known as basal cell, basal, and other one is known as terminal or apical cell, terminal or apical cell. So due to mitosis in zygote, two cells are formed. One is known as basal cell and other one is known as terminal cell. बेसल सेल लाइज टूवर्ड्स माइक्रोपाइलेट, जो बेसल सेल होता है वो माइक्रोपाइलेट की तरफ लाइज करता है, वेयर टर्मिनल सेल इज फेसेस चैम्बर एंड। आपको मैंने बताया था कि ओव्यूल जो होता है, मोस्ट ऑफ द फ्लावरिंग प्लांट्स में जो ओव्यूल पाया जाता है वो एनाट्रोपस ओव्यूल होता है, और एनाट्रोपस ओव्यूल जो है इन्वर्टेड होता है, इट इज इन्वर्टेड। सो बेसल सेल लाइज टूवर्ड्स माइक्रोपाइलेट and terminal cell lies toward chamber end, means it faces chamber end. Further what happens, the basal cell, it divides repeatedly. The basal cell has become more repeatedly divided into mitosis and individual cell, and it forms a row of, yani basal cell repeatedly mitosis and division karte 6 to 13 cell ka ek row bana milta hai, like this. अभी मैं इसको आपके समझने के लिए इसको उल्टा बना रहा हूं, यानी बेसल सेल को ऊपर दिखाऊंगा और टर्मिनल सेल को नीचे दिखा आपके समझने के लिए। लेकिन एक चीज आप नोट करिए, बेसल सेल जो होता है वो माइक्रोपाइलेट की तरफ होता है और टर्मिनल सेल जो है चैम्बर एंड को फेस करता है, लेकिन यहां मैं उसको इन्वर्ट करके आपको समझा। ये बेसल सेल डिवाइड हुआ, बेसल सेल डिवाइडेड to form a row of 6 to 13 cells. I have made only 6 cells here. This is division in basal cell and this one is terminal cell. Ye ho gaya terminal cell.
और ये जो रो बना है सेल्स का, ये बेसल सेल में जो डिवीजन हुआ है उसकी वजह से। अब यहां देखो जो सबसे ऊपर सेल है, इस सेल को हम लोग सैक सेल, सैक सेल और ऑस्टोरियम बोलते हैं, इज नोन एज ऑस्टोरियम। सैक सेल और ऑस्टोरियम, ये लार्जर इन साइज होता है, लार्ज वैक्यूल इसमें होता है। और ये जो लास्ट सेल है टर्मिनल सेल से जुड़ा हुआ, इसको कहते हैं हम लोग हाइपोफाइसिस, हाइपोफाइसिस। और इसको पूरे को कलेक्टिवली हम लोग इस रो ऑफ 6 to 12 सेल, इस पूरे रो को हम लोग क्या कहेंगे, इट इज नोन एज द होल रो, होल सेट ऑफ सेल, इट इज नोन एज सस्पेंसर, इसको कहते हैं हम लोग सस्पेंसर, दैट इज कॉल्ड सस्पेंसर। तो ये हो गया बेसल सेल के डिवीजन से फॉर्म होने वाला स्ट्रक्चर, यानी बेसल सेल जब डिवाइड होता है तो 6 से 13 टू 15 रो ऑफ सेल्स का फॉर्मेशन होता है, जिसको हम लोग सस्पेंसर कहते हैं। इसमें जो सबसे बड़ा सेल होता है इनिशियल पहला सेल, उसको सैक सेल या ऑस्टोरियम कहेंगे, और जो टर्मिनल सेल से जुड़ा हुआ लास्ट सेल सस्पेंसर का होता है, उसको हम लोग हाइपोफाइसिस। ये सस्पेंसर का फॉर्मेशन हो गया ड्यू टू डिविजन इन बेसल सेल। अब टर्मिनल सेल की बारी आती है, तो यहां पर फिर मैं बना रहा हूं, टर्मिनल सेल डिवीजन, नाउ टर्मिनल सेल डिवाइड, टर्मिनल सेल, नाउ टर्मिनल सेल डिवाइड्स इन डिफरेंट प्लेन। जो टर्मिनल सेल है वो डिफरेंट प्लेन में डिवाइड होता है, कभी लॉन्गिट्यूडिनली डिवाइड होता है, कभी ट्रांसवर्सली डिवाइड होता है। तो इसके डिवीजन की वजह से सेवरल सेल्स, नाउ टर्मिनल सेल डिवाइड, अब टर्मिनल सेल डिवाइड होता है और डिवाइड होकर डिफरेंट प्लेन में डिवाइड होकर एक स्ट्रक्चर बनाता है, ग्लोबुलर सेल का स्ट्रक्चर होता है। और उस ग्लोबुलर सेल के स्ट्रक्चर को हम लोग प्रो एम्ब्रियो कहते हैं, दैट इज नोन एज प्रो एम्ब्रियो। यहां पर दिखा रहा हूं, टर्मिनल सेल डिवाइड्स रिपीटेडली बाय माइटोसिस सेल डिवीजन टू फॉर्म सेवरल सेल्स, and these cells arrange themselves in a globular form, और उस globular form को हम लोग कहते हैं proembryo, that is known as proembryo। पहले मान लो कि पहला division हुआ, तो एक से एक terminal cell से दो cell बने, दो से चार बनेंगे, चार से आठ, तो different stages हैं। कि मतलब इसमें tetrad condition आता है, octet condition आता है, इस तरह से conditions होते हैं, और proembryo जो है globular in shape हो जाता है। ग्लोबुलर सेल का स्ट्रक्चर फॉर्म हो गया ड्यू टू डिवीजन इन टर्मिनल सेल्स। अब यहां ये सेल फॉर्म होने जा रहा है, पहले ये फॉर्म हुआ, फिर ये कंडीशन आया, फिर ये कंडीशन, ये डाइवर्जेंट एक्सिस की बात कर रहे हैं हम लोग, डाइकॉट प्लांट्स में एम्ब्रियो का फॉर्मेशन। फर्दर क्या होता रहता है, ये जो ग्लोबुलर शेप बना है, इसके सेल्स अपने आप को तीन कंसेंट्रिक लेयर में अरेंज कर देते हैं, अरेंज देमसेल्फ इन थ्री कंसेंट्रिक लेयर्स। ये लेयर्स मैं बना रहा, ये फर्स्ट लेयर हो गया, ये सेकंड लेयर हो गया, और ये थर्ड लेयर हो गया, और ये हाइपोफाइसिस है। जो हाइपोफाइसिस में भी यहां दिखाया, तो बाहर वाले लेयर ऑफ सेल्स को हम लोग डायमेट्रोजन कहते हैं,
इन्होंने है डाइनाइट्रोजन डाइनाइट्रोजन। दूसरे लेयर को हम लोग पेरीवैलेंट है, इन्होंने है पेरीवैलेंट। और इनर मोस्ट लेयर को हम लोग प्रीरोम है, इन्होंने है प्रीरोम। ये तीन कंसेंट्रिक लेयर ऑफ सेल्स का फॉर्मेशन हो गया। पहला हो गया डर्मेटोजन, पेरीवैलेंट और प्रीरो। अब बेटा क्या होता है कि फर्दर इन तीनों लेयर से कॉटिनिडेट का फॉर्मेशन होगा, रेडिकल का फॉर्मेशन होगा, एपिडर्मल लेयर का फॉर्मेशन होगा और एम्ब्रियो में प्लूम्यूल का फॉर्मेशन होगा। यानी टोटल एम्ब्रियो में आपके दो कॉटिनिडेट हो जाते हैं और उन दोनों कॉटिनिडेट से कवर्ड में एम्ब्रियो होता है, जिसमें रेडिकल पार्ट होता है जो रूट सिस्टम को फॉर्म करेगा और एक प्लूम्यूल पार्ट होता है जो शूट सिस्टम को फॉर्म करेगा। तो जो प्लूम्यूल को प्लूम्यूल भी एक लेयर ऑफ एक सेल्स के लेयर से कवर होता है उसको पोरियोटाइल कहते हैं, दैट इज नोन एज पोरियोटाइल। और रेडिकल भी कवर होता है एक लेयर ऑफ सेल्स से, उसको कहते हैं पोलियोराइजा। तो इस तरह से फाइनली जो एम्ब्रियो फॉर्म होगा, फाइनल स्टेज में जो एम्ब्रियो आएगा उसका कंडीशन इस तरह से हो जाता है, दैट एम्ब्रियो टेक्स द शेप लाइक दिस। इट बिकम्स दिस इज द ऑस्टोरियम, दिस इज सस्पेंसर। और जो फॉर्मेशन होगा एम्ब्रियो का वो इस तरह से होता है। Now this is the state after completion of embryo. यहाँ पे ये दोनों कॉर्टिकेट हो गए, यहाँ पे एम्ब्रियो का फॉर्म होता है रेटिकल और प्लूम्यूल, और फिर ये पूरा स्ट्रक्चर इस शेप से फॉर्म हो जाता है। इस तरह से डाइकॉट प्लांट में एम्ब्रियोजेनेसिस का प्रोसेस होता है, यानी डाइकॉट में माइटोसिस डिवीजन होता है, फिर बेसल सेल बनते हैं, बेसल सेल एंड टर्मिनल सेल। बेसल सेल माइक्रोफाइल की तरफ लाइक करता है और टर्मिनल सेल चैलेंजर हेड को फेस करता है। बेसल सेल में माइटोसिस डिवीजन होता है, रिपीटेड माइटोसिस डिवीजन, और 6 टू 15 सेल्स का एक रो बनता है और उस रो को हम लोग सस्पेंशन कहते हैं। फिर फर्दर क्या होता है कि टर्मिनल सेल में रिपीटेड डिवीजन होता है, और जो टर्मिनल सेल्स में डिवीजन हो रहा है वो डिफरेंट प्लेन्स में होता है, लॉन्गिट्यूडनल प्लेन, ट्रांसवर्स प्लेन, लाइक दैट it divides in different plane, and the newly formed cells they take a globular shape, or globular shape wale structure ko hum log proembryo kehte hain। Finally fixed division usme continued rehta hai, aur uske baad ye sare cells apne aap ko teen layer mein change kar dete hain, outer most ko gametogen, middle one ko perivalent aur inner most ko prerom kehte hain, aur inhi se sare structure ka formation hota hai। Jaise hypophysis jo hai ये भी इंपॉर्ट होता है एम्ब्रियो के फॉर्मेशन में, कॉटिनिडेट्स बनेंगे, रेडिकल बनेगा, प्लूम्यूल बनेगा, और फिर रेडिकल और प्लूम्यूल कवर करते हैं थिन लेयर ऑफ सेल से। तो जो प्लूम्यूल को कवर करता है उसको हम लोग पोलियोटाइल कहते हैं, और जो रेडिकल को कवर करता है उसको जो है पोलियोराइजर। तो ये तो बात हो गई सर डाइकॉट एम्ब्रियो के डेवलपमेंट। मोनोकॉट एम्ब्रियो में सेम प्रोसेस होता है, मोनोकॉट का जब एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है तो सेम प्रोसेस होता है, बस डिफरेंस क्या है कि मोनोकॉट एम्ब्रियोजेनेसिस में सस्पेंसर का फॉर्मेशन नहीं होता, मींस देयर इज नो फॉर्मेशन ऑफ सस्पेंसर, बेसल सेल्स रिमेंस रूडिमेंट। बाकी जो भी हमने डिस्कस किया है उसी तरह से मोनोकॉट में एम्ब्रियोजेनेसिस होती है, बट difference is that there is no formation of suspension in case of monocot embryo. Other remaining part that is formation of seed and fruit I will discuss in my next video.